वाओ, मेरे फेवरेट फ्रेंच फ्राइज। ये लो खाओ। ओहो, ये तो गिर गए इतने महंगे फ्रेंच फ्राइज। चलो किसी ने नहीं देखा। ये गिरा था ना? अबे पागल हो गई हो क्या? भाई साहब ये गिरा था गिरा ना? था ये? नहीं गिरा था। बहन जी ये गिरा था ना? मैंने भी देखा था, ये गिरा था। अरे नहीं गिरा था। हे यू, ये गिरा था ना? गिरा तो है। गिरा तो है। तब से देख रहा हूँ गिरा था ये। नहीं गिरा था भाई साहब। मैं नहीं खाऊंगी, भाई साहब बोल रहे गिरा था। बहुत बोल रहा है ना भाई साहब, तू अब तुझे खिलाता हूँ। भाई साहब को ही खिलाता हूँ आज मैं। खा, पता चल गया ना गिरा था नहीं गिरा था। स्वाद तो अच्छा आ रहा है। भाई साहब इतने चाव से खा रहे हैं तो इसका मतलब नहीं गिरा होगा। मैं भी ना अपनी बेबी पे शक करते रहती हूँ।